वेलकम बैक फ्रेंड्स। सीलिंग फ़ैन बेरिंग जो हब और एक्सेल के बीच लगा होता है, अगर ग्राइंडिंग जैसी आवाज़ करे तो फ़ैन को निकाले बिना हम ये ट्राई कर सकते हैं। ये इशू सॉल्व हो सकता है। ये ऑयल कैन आपको लगेंगी, 2-3 ड्रॉप इंजन ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं। फ़ैन आपको नीचे उतारना नहीं है, ऊपर से ही डालना है। 3 से 4 ड्रॉप आपको एक्सेल में भी डालना है। दैट्स इट।